नमस्कार किसान भाइयों, देसी मुर्गी पालन में आज हम वाइट कॉकरेल पोल्ट्री फार्मिंग की बात करेंगे। पोल्ट्री फार्मिंग करते समय प्रॉफिटेबिलिटी देखना बहुत ही ज़रूरी है। और आज जो वाइट कॉकरेल फार्मिंग के बारे में हम बातचीत कर रहे हैं, यह एक बहुत ही प्रॉफिटेबल तरह की फार्मिंग है, क्योंकि इसमें सबसे पहली बात जो है, वाइट कॉकरेल के चीक्स जो है यह बहुत कम प्राइस में मिलते हैं। इसका प्राइस देखा जाए तो एक चिक का प्राइस कम से कम 2 से 3 रुपए तक एक चिक का प्राइस रहता है। ये सबसे अच्छी बात हमारे लिए रहती है, क्योंकि पोल्ट्री फार्मिंग करते समय चिक्स का प्राइस जो है, इसमें बहुत सारा पैसा हमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। तो वाइट कॉकरेल में देखेंगे हम तो प्राइस जो है चिक्स की वह बहुत ही कम है, 2 से 3 रुपए तक इसकी प्राइस है। और दूसरी बात अच्छी यह है कि वाइट कॉकरेल यानी आप सभी को पता होगा कि यह मेल चूजे रहते हैं, और क्योंकि मेल चूजे होने की वजह से इनका जो ग्रोथ रेट रहता है वह बहुत ही अच्छा रहता है। और जब हम सेल करने जाते हैं तो आप सभी को पता है कि मेल बर्ड्स को अच्छा प्राइस मिलता है, क्योंकि इनका चिकन टेस्ट है वो भी अच्छा रहता है। तो यह भी इसमें एक अच्छी बात है। इसलिए मैंने पहले ही बोला कि वाइट कॉकरेल फार्मिंग जो है यह प्रॉफिटेबल फार्मिंग है। इसका इकोनॉमिक्स अगर हम देखते हैं तो 2 से लेके 3 रुपए तक एक चूज़ा मिलता है। तो 1000 का भी बैच हम लेते हैं तो 2000 से लेके 3000 रुपये तक का खर्च हमें चूज़ों के ऊपर आता है। और जब हम चूज़े लेते हैं तो हमें 80 दिन तक इन चूज़ों को बढ़ाना ज़रूरी है। और 80 दिनों में यह जो मेल कॉकरेल चूज़े है यह तकरीबन 1 केजी के बन जाते हैं। चूज़ों का खर्च तो हमने देखा तकरीबन 2000 से लेकर 3000 तक खर्च आता है। उसके बाद जो खर्च आता है वह फीडिंग का खर्च आता है। जैसे कि मैंने बोला 80 दिनों तक इन्हें हमें बढ़ाना है, और 80 दिनों में हमें इन्हें कम से कम 3 किलो तक का फीड खिलाना ज़रूरी है, ताकि यह 3 किलो फीड खा के इनका एवरेज वेट जो है 1 केजी से लेकर 1200 ग्राम तक आता है। और फीड की प्राइस देखी जाए तो आज का ट्रेंड देखा जाए तो तकरीबन 30 रुपये केजी से हमें रिटेल में फीड मिलता है। तो फीड के हमें 90 रुपये तक का फीड का खर्च आता है, और 2 रुपये चूज़ों का खर्च अगर हम मान ले तो तकरीबन 92 रुपीज़ तक हमारा 1 केजी या 1200 ग्राम बनाने तक का खर्च आता है। और उसी तरह बाकी का खर्च देखा जाए तो यह भी 5-1 रुपये तक आता है। तो पूरा टोटल खर्च जो है 100 रुपये के अंदर रहता है। और इसका प्राइस अगर देखा जाए तो मार्केट में रिटेल सेल करते हैं तो कॉकरेल के लिए बहुत अच्छा प्राइस मिलता है। लोकल लेवल पे हमने देखा है कि 120 रुपीज़ से लेके पर बर्ड लाइव वेट का प्राइस इसका रहता है। और रिटेल में और अच्छी मार्केटिंग की जाए तो और अच्छा रेट हमें मिलता है। इस तरह से वाइट कॉकरेल जो है, जब हमें देसी चूज़े नहीं मिलते हैं या प्राइस ज़्यादा होती है, ऐसे समय में अगर हम यह फार्मिंग करते हैं तो यह फ़ायदेमंद हो सकती है। धन्यवाद।